हेलो मिस्टर अंकुश, प्लीज पिक अप द कॉल। अंकुश जी, किसी ने आपको तहे दिल से याद किया है। आपकी फ़ोन की रिंग बज रही है अंकुश जी, कृपया अपना फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर अंकुश, प्लीज पिक अप द कॉल। आप किस काम में व्यस्त हैं अंकुश जी? कोई आपसे बहुत ही अर्जेंट बात करना चाहते हैं। कृपया एक नज़र अपना फ़ोन पर दीजिए, देखिए किसी ने आपको बहुत ही अर्जेंट कॉल किया है। जल्दी से अपना कॉल उठाइए और बात कर लीजिए। मिस्टर अंकुश, प्लीज पिक अप द कॉल।